आज हम आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। बिल्कुल पानी का यूज़ नहीं किया है, बहुत ही टेस्टी बनती है। इस वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले हम कढ़ाई में 1 चम्मच बेसन भून लेंगे लो फ्लेम पर। ये देखिए, इसके बाद इसे हम अलग निकाल लेंगे। फिर हम कढ़ाई में 2 टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल को कढ़ाई में चारों ओर ऐसे चला दीजिए तो सब्जी चिपकेगी नहीं। इसके बाद जीरा, सौंफ, फिर 1 प्याज डालेंगे इस तरह लंबा काट कर। इसमें सब चीज़ आप लंबे लंबे ही काटिएगा एक साइज में। प्याज को हम हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। ये देखिए, भुन गई है प्याज। उसके बाद हम हींग डालेंगे। अब हम आलू डाल देंगे। आलू भी देखिए हमने लंबा लंबा काटा है। इसको हल्का ब्राउन होने तक अच्छे से भून लें प्याज के साथ। ये देखिए, जब ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर डालकर फिर से थोड़ा सा भूंज लेंगे, फ्राई कर लें। फ्लेम को मीडियम रखें। फिर हम देखिए ये शिमला मिर्च भी डाल देंगे। शिमला मिर्च भी लंबे काटे हैं। नमक इस टाइम बिल्कुल नहीं डालिएगा क्योंकि फिर वो पानी रिलीज करने लगता है सब्जी, इसलिए अब नमक डालेंगे, हल्दी डालेंगे, धनिया पाउडर, डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब मसाला डालें तो फ्लेम एकदम लो कर दें। इसके बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। ये देखिए, आलू लगभग पक गए और ये हमारे शिमला मिर्च भी बिल्कुल देखिए सिकुड़ गए। उसके बाद हमने जो बेसन रखा था फ्राई करके, वो बेसन डाल देंगे। बेसन एकदम आखिर में ही डालें जब पक चुका हो, क्योंकि नहीं तो फिर वो ड्राई होएगी सब्जी तो फिर थोड़ी दिक्कत आएगी। इसके बाद हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी देखिए हमने लंबा लंबा काटा है। लगभग सब्जी पकने ही वाली है। ये देखिए, अच्छे से सब कुछ कोट हो जाए उसके लिए 2-3 मिनट या 5 मिनट तक हमने ढक दिया था। ये देखिए, सब्जी बिल्कुल बन गई है। 1 बूंद इसमें हमने पानी नहीं डाला है। फिर ढक दिया हमने। सब्जी अब हमारी पूरी तैयार है। ये देखिए, बिल्कुल सूखी, बहुत टेस्टी बनती है। आप लोग ज़रूर बनाइएगा। ये पराठे के साथ या दाल चावल के साथ बहुत टेस्टी लगती है। हमारी सब्जी बन गई है। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और भी हमारे वीडियोस देखिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पे। तब तक के लिए ईट हेल्दी, स्टे हेल्दी, हैव अ गुड डे।